कितना भी मिस किया आप लोगों ने मेरे को बुलाया तक नहीं। अरे मैंने तुम्हें बुलाया था, तुम खुद ही नहीं आ रही थी। कहाँ थी तुम? मैं तो आ जाती कप्पू, लेकिन उसने ना मेरा ब्रेन वॉश कर दिया था। किसने? पैसे ने। तेरा भी तो दिमाग खराब हुआ है कप्पू, जो इसको शो में ले लिया तूने। ये तो यहाँ पर अखबार डालने आता था। अरे ये कप्पू, ये तेरी सासू माँ है कप्पू? ये हाँ मेरी सास है। पूरी आई है कि और भी आधी आने वाली है? मैं तो अर्चना जी से बहुत नाराज हूँ। अरे मैंने इनको फोन किया, कहती ये नंबर बदल चुका है। फिर दूसरी बार फोन किया, मैंने बोला इस नंबर पे मेरे को पैसा भेजने का है, कहती नंबर बदल चुका है। मैं तो वही छुमाई बैठ के बात कर लेते हैं ना। बैठ के कोई बात नहीं करता। 8 महीने में घर पे बैठी थी, किसी ने मेरे से कोई बात नहीं की।